हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। मैं हूँ रीटा पारेख, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए रेसिपी लेके नहीं आई हूँ। आज मैं आपको माइक्रोवेव का यूज कैसे होते हैं वो लेके आई हूँ। इंडिया में कब का माइक्रोवेव आ गया है, लेकिन कई लोगों को माइक्रोवेव का यूज कैसे होता है वो पता नहीं है। इसलिए आज मैं माइक्रोवेव का वीडियो लेके आई हूँ, तो आप जरूर देखना और मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। तो चलो शुरू करते हैं माइक्रोवेव का यूज कैसे होते हैं। माइक्रोवेव में 3 मोड आते हैं। एक है माइक्रो मोड, दूसरा है ग्रिल मोड और तीसरा है कन्वेक्शन मोड। तो मैं आपको बताती हूँ कि माइक्रोवेव में कौन कौन से मोड पर कई चीजों का उपयोग करना है। ये माइक्रोवेव है, आपके माइक्रोवेव में ये निशान होगा माइक्रोवेव का। एक ग्रिल मोड है, ग्रिल में ऐसा निशान आता है, और एक कन्वेक्शन है, तो कन्वेक्शन में ऐसा निशान आता है जिसमें फैन चालू हो जाता है। तो अब हम माइक्रोवेव पर जाते हैं। ये मेरा 32 लीटर का माइक्रोवेव ओवन है, और माइक्रोवेव में एक टन प्लेट आती है। इसमें हम खाना बनाने का टिन रखते हैं। तो पहला मेरा माइक्रोवेव है 900 डिग्री का, और 900 डिग्री में हमको सिलेक्ट करना है मोड। तो हम पहले सिलेक्ट करेंगे। वो 900 मेरा डिग्री आ गया। अभी मैं इसको खाना बनाने के लिए स्टार्ट करूंगी कि कितने टाइम को मुझे खाना रखना है। तो मेरा खाना ऐसा चावल बनाना है मुझे, तो मैं इसको 15 मिनट के लिए रखती हूँ। जब आप चावल बनाए तो चावल में 1 कप चावल लीजिए, 2 कप पानी लीजिए और इसको 15-20 मिनट के लिए भिगो दीजिए। बाद में आप माइक्रोवेव ओवन में 900 डिग्री पर 15 से 20 मिनट तक इसको पका लीजिए। माइक्रोवेव ओवन में ये सब बर्तन आते हैं। ये माइक्रोवेव बर्तन है, इसको आप माइक्रोवेव ओवन में रख सकते हैं। और दूसरा है वो बोरोसिल बाउल है, वो बोरोसिल बाउल भी आप माइक्रोवेव ओवन में रख सकते हैं। और जो कांच का बर्तन आते हैं बोरोसिल का, वो हम कन्वेक्शन में भी रख सकते हैं और माइक्रोवेव में भी रख सकते हैं। अभी मेरा दूसरा है ग्रिल का। तो अभी ग्रिल का बटन दबाने के लिए हमको ये मोड को चेंज करना पड़ेगा। तो वो आएगा ग्रिल का मोड। ग्रिल के मोड में ऐसा रेक आता है, वो हायर लेग बोलते हैं इसको, जिसमें हम पेटिस बनाते हैं, पिज्जा ग्रिल कर सकते हैं, और हम ब्रेड भी ग्रिल कर सकते हैं। वो मेरा हाई रेक पर इसको ग्रिल में रखा है। तो आप ये जरूर ध्यान रखना चाहिए कि कौन कौन सा मोड पर कौन कौन सी चीज बनाना है। तीसरा है मेरा कन्वेक्शन मोड। हम कन्वेक्शन मोड सिलेक्ट करेगा। पहले हम ऐसा माइक्रो मोड को कन्वेक्शन मोड में ले जाएगा। कन्वेक्शन मोड में आएगा तो 180 डिग्री आएगा। 180 पर हमको प्रीहीट करना है। बाद में हमको 180 डिग्री सिलेक्ट करना है। ये हमारी डिग्री सिलेक्ट हो गई है। अभी हमको केक बनाना है, तो हमें एक लो रेक रखेगा और लो रेक अंदर कन्वेक्शन मोड पर रख देना है। और केक बनाने के लिए हमको ये मोड में ये रख देना है कन्वेक्शन मोड पर। और अब हम इसको सिलेक्ट करके कितना टाइम रखना है केक को, वो हम बताएंगे। तो केक को हम 30 मिनट के लिए रखेंगे। बाद में हम स्टार्ट करेंगे और 30 मिनट में हमारा केक बन जाता है। तो आपको इतना ध्यान रखना है कि माइक्रोवेव में क्या क्या चीज बनती है। माइक्रोवेव में बनता है सब्जी बनती है, राइस बनता है, पापड़ हम 2 मिनट्स में सेक सकते हैं। सभी चीजें माइक्रोवेव में बनती है। ग्रिल में हम पेटिस बनाते हैं, पिज्जा से बेक कर सकते हैं, ग्रिल कर सकते हैं, ब्रेड टोस्ट कर सकते हैं। और कन्वेक्शन में हम सारी चीजें बना सकते हैं, कुकीज बना सकते हैं, ब्रेड बना सकते हैं, पफ बना सकते हैं और केक भी बना सकते हैं। आपको मेजरमेंट फॉलो करना है। हमारे पास ये 4 कप है। जो अभी हमको केक बनाना है, तो हमको 1 कप आटा लेना है, मैदा लेना है, और आधा कप चीनी लेना है, और आधा कप हमको ऑयल लेना है। फिर बाद में हमको क्या करना है, अभी हमारे पास ये 4 टीस्पून है, वो मेजरमेंट कप के साथ ही आती है। इसको हम 1 टेबल स्पून बोलते हैं, इनको हम 1 टीस्पून बोलते हैं। और ये है 1/2 टीस्पून, और ये है 1/4 टीस्पून है। ये 4 टीस्पून का आप मेजरमेंट फॉलो करना है। जो आप 1 कप और टीस्पून का मेजरमेंट फॉलो करेंगे तो आपकी बेकिंग की चीज अच्छी बनेगी। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपकी कोई डिमांड है तो आप कमेंट में जरूर लिख दीजिए। फिर मैं मिलूंगी आपको नई रेसिपी के साथ। टेक केयर।